नमस्कार, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल जीएसएमपी क्लिनिक एंड न्यूज में आपका स्वागत है। आज हम ठंड से बच्चे पर होने वाले प्रभाव के बारे में हम चर्चा करेंगे। यदि आपके घर में छोटे छोटे नन्हे अगर बच्चे हैं और उनका उम्र 0 से लेकर 7 साल तक हो सकता है, यदि उनके बच्चे आपके घर में हैं और उनको ज़्यादातर निमोनिया का अटैक हो रहा है और ठंड की वजह से वो लगातार खांसते रहते हैं और वो लंबे लंबे सांस लेना शुरू कर देते हैं और उनको हमेशा बुखार सर्दी यानी ठंड का प्रभाव रहता है और बिल्कुल दूध पीना बंद कर देते हैं, खाना खाना बंद कर देते हैं, यहाँ तक कि 5 साल के बच्चे भी इसके अंतर्गत आते हैं। थोड़ा सा मैच्योर्ड होने के बाद भी आपके बच्चे का सेहत लगातार बिगड़ते रहता है। बच्चे का खांसी नहीं ठीक होने से आप हमेशा चिंतित रहते हैं। इसके लिए आप तरह तरह के एंटीबायोटिक्स और इंजेक्शन लगाने पर मजबूर हो जाते हैं। आपको मैं एक बता दूं कि इंजेक्शन लगाना सही चीज़ है, लेकिन इमरजेंसी के लिए एक आध इंजेक्शन अगर ज़रूरत पड़ता है तो किसी को भी लेने में कोई भी संकोच नहीं करनी चाहिए। लेकिन जहाँ पर इंजेक्शन रोज़ पड़ने लगे 5 दिन 10 दिन 20 दिन, उसमें सोचने वाली थोड़ी बात ज़रूर हो जाती है। तो आपको यदि बच्चे का लगातार भूख कम होते जा रहा है और उनको रोज़ बुखार किसी न किसी रूप में, एलर्जी और जाने कितने तरह के दमा, कार्डियक अस्थमा बहुत तरह के होते हैं, तो अक्सर लोग बड़े के लिए तो बहुत सारे उपाय रहता है, लेकिन छोटे बच्चे में आपका बुद्धि काम नहीं करता है क्योंकि दवा भी ढंग से वो लोग नहीं खा पाता है। तो एक तो है कि ठंड से बचाने का उपाय करें और उन पर थोड़ा सा जो आपसे हो सकता है संभव वो करने की कोशिश करें। बहुत ज़्यादा ठंड पड़ है तो उसमें बाहर न निकल देते तो अच्छा है। उसके बाद भी यदि आपके बच्चे का हमेशा खांसी रहता है, नहीं जा रहा है, तो इसके लिए रस्टक्स आपको किसी भी होम्योपैथिक चिकित्सक से सलाह लेकर 2 बूंद इसको दिन में 3-4 बार तक आप दे सकते हैं। इसके बाद भी बहुत बच्चे का खांसी ठीक नहीं हो पाता है, उनका लगातार भूख कम हो रहा है। तो यदि भूख उनका कम हो रहा है तो कार्डुअस एम आप देख सकते हैं। ये कार्डुअस एम, इसका अगर बच्चे 4 साल 5 साल के हैं तो उनको 10 बूंद देना ठीक है और दिन में इनको 4 से 5 बार आपको दे सकते हैं, रस्टक साथ में दे सकते हैं। और कम उम्र के बच्चे हैं 0 से 3 साल हैं तो उनको 5 बूंद आप दे सकते हैं। तो इनको आप ध्यान रहे कि कोई भी आपको दिक्कत आ रहा है तो इसका आप समाधान यह है कि एंटीबायोटिक्स कम से कम लगाएं। यदि आप इंजेक्शन ज़्यादा देते हैं तो केवल इन्फेक्शन केवल दूर नहीं करता है, बल्कि उनके गुर्दे, लीवर और हार्ट पर भी असर हो सकता है। एंटीबायोटिक्स का बहुत खतरनाक इसमें रोल होता है, इसलिए केवल खांसी को ठीक करने के लिए बार बार इंजेक्शन देना घातक साबित हो सकता है। तो इसलिए आपको हम जो दवा बता रहे हैं होम्योपैथी का, इसके साथ साथ में आप चलाएंगे तो खांसी धीरे धीरे चला जाएगा और बच्चे का सेहत, स्वास्थ्य सब कुछ सुधरने लगेगा। मैं आशा करता हूं कि आज की जानकारी आप लोगों को काफ़ी अच्छा लगा होगा। आप बहुत तरह के गर्म भाप, नेबुलाइजर, बहुत सारे उपाय लोग करते हैं निमोनिया से बचने के लिए। यदि बच्चे ज़्यादा घर करते रहते हैं, उनका कफ से भरा रहता है, तो एंटीम टार्ट आप दे सकते हैं। और बहुत सारे और रस्टस को तो कम इसका पोटेंसी या ज़्यादा पोटेंसी करके आपको देना ही देना है। ड्रोसेरा भी आप दे सकते हैं और इसके साथ आप कस्टिकम, चाइना कार्बोवेज, इसका भी आप लिक्विड आप इनको दे सकते हैं। इससे चाइना 200 ले लें और
कार्बोवेज ले लें, इसके साथ में कष्टकम ले लें, तीनों के मिला लें। और ऐसे मिक्स यदि आपको करना नहीं आता है तो 9801757533 यानी 980 1757 533 पर आप इसके लिए सलाह ले सकते हैं। या आप किसी भी अनुभवी चिकित्सक से आप बोलेंगे तो ज़रूर इसका समाधान करेंगे। आप हमारे वीडियो को दिखा कर दवा ले सकते हैं। ऐसे आप बोलेंगे तो किसी को जल्दी समझ में नहीं आएगा। अब हमारे ये इस बात को समझने के लिए थोड़ा सा होम्योपैथी का ज्ञान होना बहुत ज़रूरी है कि हम क्या कहना चाहते हैं। यूट्यूब के माध्यम से हर चीज़ का जानकारी आसानी से आप इकट्ठा नहीं कर सकते हैं। इसके लिए कोई ना कोई आपको सहायता की ज़रूरत पड़ेगी। आप फार्मेसी जो चला रहे हैं उनसे सलाह ले सकते हैं। अच्छे चिकित्सक होम्योपैथी का आपको आपके मार्केट में अवश्य मिल जाएंगे। तो छोटे बच्चे को इंजेक्शन एंटीबायोटिक्स बहुत ज़्यादा न लगाए तो बेहतर है। खांसी ठीक आप करने के फेरे में गुर्दे को खराब किया जा सकता है, हार्ट को भी डैमेज किया जा सकता है, लीवर को भी किया जा सकता है। तो इंजेक्शन से आप कम से कम प्रयोग करें, इमरजेंसी ना हो तो उसे न दें। और जो हमने दवा को बताया है उनका भूख लगातार कम हो रहा है और बहुत ज़्यादा दिन भर खांसते रहते हैं, सेहत भी नहीं बन रही है, तो आज से ही आप सावधान हो जाएं और दवा का प्रयोग करें। होम्योपैथिक में मानिए कि इसका निदान परमानेंट है, बस इसको समझने की ज़रूरत है। जब तक आप समझेंगे नहीं तब तक आप खांसी की, अगर बच्चे को खांसी हो गया है तो केवल खांसी के ग्रुप के दवा लोग देते रहते हैं। रस्टक्स दीजिए, बेलाडोना दीजिए, बेलोनिया दीजिए, इससे हम समझते हैं कि काम नहीं चलेगा आपका। इसमें थोड़ा सा अब अलग हट कर, ये अनुभव की बात है, तो इसलिए हमने बताया कि जो भी दवा दें कार्डियो साथ में 10 बूंद, अगर 5 साल के बच्चे हैं, 4 साल के बच्चे हैं, 10 बूंद को दिन में 4-5 बार दें और कोई भी दवा साथ में दे तो उनका खांसी बहुत आसानी से कंट्रोल हो जाएगा और निमोनिया भी कंट्रोल हो जाएगा और बच्चे आपको ठीक होने की ओर आगे बढ़ने लगेंगे और उनका शरीर का रेजिस्टेंस पावर, प्रतिरोधी क्षमता भी बढ़ेगा। और इसके पहले हम अमलोकी भी, आंवला भी इसको 5 बूंद दिन में 3 बार आप 1 कप आधे कप पानी में, छोटे बच्चे हैं तो दे सकते हैं, बड़े हैं तो उनके लिए 10 बूंद 1 कप पानी में दिया जा सकता है। तो आज की जानकारी आपको मैं आशा करता हूं कि अच्छा लगा होगा। यदि अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें। फिर एक बार मैं बता देना चाहता हूं कि आज जो निमोनिया होता है ये ठंड के मौसम में बहुत ज़्यादा ठंड पड़ रहा है, बच्चे लगातार खांस रहे हैं, रात भर खांसते खांसते उल्टी तक कर देते हैं, चेहरा लाल हो जाता है। तो उसके लक्षण पर आप बेलाडोना भी देते हैं तो काम कर जाता है। लेकिन तमाम दवाओं के देने के बावजूद भी आपके बच्चे का सेहत नहीं सुधर रहा है, उनका खांसी ठीक नहीं हो रहा है, तो चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। एंटीबायोटिक्स और जो आप इंजेक्शन लगवाते हैं वो भी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यदि जो हम बता रहे हैं उसके साथ कोई भी दवा का सेवन कराएंगे तो अवश्य काम करने लगेगा। कोई भी आप होम्योपैथिक दे रहे हैं तो ठीक है। और इसके साथ में आप कार्डुअस 10 बूंद 1 कप पानी में आप देना शुरू करें। खांसी धीरे धीरे इसे ख़त्म होने लगेगा और बच्चे का भूख भी अच्छा से लगने लगेगा और निमोनिया का अटैक भी कम से कम होना शुरू हो जाएगा। तो आज इसका आप फार्मूले का आप फ़ायदा उठा सकते हैं। किसी भी अच्छे चिकित्सक से आप इसके बारे में आप राय ले सकते हैं और ये बच्चे को निमोनिया से बिल्कुल बचाएं, नहीं तो जीवन को खतरा हो सकता है। ये ठंड के मौसम में उनको तरह तरह का तेल जो माथे पर लोग डाल देता है, मस्टर्ड ऑयल और कई तरह का तेल, आपको कड़ू तेल भी होता है, उसके साथ कोई भी तेल हो उससे आप परहेज करें। अनावश्यक किसी के सर पर न लगाए तो बेहतर है। अगर उनको मालिश भी करनी है तो सुबह में हल्का करें और सर पर ज़्यादा देर तक तेल न रहने दें, उससे भी बच्चे का सेहत बिगड़ने लगता है, सर्दी खांसी उनको हो सकता है, स्वस्थ बच्चे का भी तबीयत बिगड़ सकता है। हम बहुत सारे बच्चे को देखते हैं कि जैसे ही तेल माँ बच्चे को सर पर लगाती हैं उनको खांसना, छींकना, बुखार ये सब शुरू हो जाता है। न लगाएं तो बेहतर है। ज़रूरत हो तबे गर्मी के दिन में आपको लगाना है तो लगा सकते हैं,
या देख लीजिए कि बच्चे कड़ू तेल का मालिश सर में लगाने से सहन करते हैं तभी लगाएं, अन्यथा न लगाएं तो बेहतर है। और हम जो फार्मूला आज बताए हैं इसके अनुसार आप ट्रीटमेंट दें बच्चों का। नहीं समझ में आए तो 9801757533 यानी 980 1757 533 पर आप संपर्क करके सलाह ले सकते हैं। बच्चे को बचाएं ठंड से, ये हमारी आज के वीडियो का मुख्य मकसद है। और कोशिश रहेगी बच्चे से संबंधित कोई भी निमोनिया है और आपके तमाम तरह के इलाज देने के बाद भी आपके बच्चे का स्वास्थ्य अच्छा नहीं हो रहा है, लगातार खांसी बने रहती है, खाना भी छोड़ चुके हैं, खाना भी नहीं खाते हैं, तो इसके लिए आप संपर्क करके आप इसका समाधान आप जान सकते हैं। मैं आशा करता हूं कि आज के वीडियो आप लोगों को काफ़ी अच्छा लगा होगा। और 5 से 10 मिनट के वीडियो में सारे बात को बताना संभव नहीं रहता है। कितनों हम लोग सिमेट्रिक ढंग से तैयारी करके आते हैं, बहुत सारे बात छूट जाती है। जो छूट गया है उसके लिए फ़ोन से संपर्क करके आप उसका निदान पा ले तो बेहतर है। नमस्कार, आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।